पुरी दुनिया है समझदार चल मैं पागल बन जाता हूँ तू बन मेरी बारिश मैं बादल बन जाता हूँ तू तीर बन मैं तेरा घायल बन जाता हूँ तू दुलहन मैं तेरी पायल बन जाता हूँ तू कुछ सार सी मैं विस्तार बन जाता हूँ तू प्रेम मैं उस प्रेम का आधार बन जाता हूँ तू बन मेरी दुनिया मैं तेरा संसार बन जाता हूं तू मेरा और मैं तेरा प्यार बन जाता हूं तो ये तो हुआ एक लड़के का इजहार पर लड़कियां क्या होती है वो बोलती नहीं है वो बोलती नहीं है, कभी नहीं बोलेंगी तो उनका इजहर दिखता है अब वो कैसा दिखता है वो आपको मैं कविता कित्रू दिखाती हूं कुछ ऐसा दिखता है वो अब आईना देख सवरने लगी है वो अब आईना देख सवरने लगी है साज सज्जा उसे जो भाती ना थी एक टीका तिलक जो लगाती ना थी अब माथे पे बिंदी वो धरने लगी है वो आईना देख सवरने लगी है उसके खाने में नमक भी बढ़ जाता है अब अब बातों में उसकी सब कुछ कहने लगी है अब आईना देख सवरने लगी है जब कुछ नहीं के पीछे के सो अलफास समझ लो क्यों मन नहीं है बात का ये बात समझ लो कितने उदास है वो इस खुशी के पीछे बिन कहे वो सारे जजबात समझ लो यही तो कुछ पढ़ाव है रसमेश्क के यही तो कुछ पढ़ाव है रसमेश्क के जितना जल्दी हो सके ये बात समझ लो तो जानती हूं नहीं आओगे पर इंतजार करना अच्छा लगता है तुम पर मरना अच्छा लगता है बसंत क्यों ना गुजरी हो इसी माह को मुझे अगली बहार तक का इंतजार अच्छा लगता है मुझे तेरा प्यार अच्छा लगता है कई महबबत के किस्से सुने मैंने कई कविताइं खुद भी बनाई है माना बहुत डूब कर लिखा गया प्रेम भी है माना बहुत डूब कर लिखा गया प्रेम भी है पर मुझे तेरी प्यार की पुकार का अंदाज अच्छा लगता है। कई तारीफे मिली तारीफ करने वाले मिले। पर तेरा प्यार से डाटना वो तेरा मुझ पर अधिकार अच्छा लगता है। शायद ढूंडोगे इन बातों में भी कविता तुम, पर है ये मेरा स्विकार, मुझे मेरा स्विकार अच्छा लगता है, मुझे तेरा प्यार अच्छा लगता है। उम्र छोटी थी पर कलाकार बड़े थे, इसके मसलों के वो सलाकार बड़े थे, कहने को बस मजा की अंदास था उनका, पर मेरे लिए वो गुनहगार बड़े थे, इसके मसलों के वो सलाकार बड़े थे। वो बस कहता था जितना भी मैंने सुना, मेरे साथ उसने सडकों का किस्सा बुना, कभी सच भी करेंगे इन ख्वाबों को हम, पर उसके तो इश्क के व्यापार बड़े थे, उम्र छोटी थी पर कलाकार बड़े थे तो और सुनेगा एक मुझे मेरी पसंदिदा है, कि आखों से पूछो ये क्या चाहती है, तुम्हें हर घड़ी हर जगा चाहती है, है ये पागल भी और है मधोश भी, है ये पागल भी और है मधोश भी, ये खुद भी न जाने कैसी सजा चाहती है, आखों से पूछो ये क्या चाहती हैं ये शुरुवाती दौर में लिखी थी में चार महीने पहले जादा पुरानी नहीं में लिखने में तो बेकार ही न जाए मेरा तेरे पास आना सारी बाते मेरी तुझे चुपके से बताना उन नामों के साथ जो तुमने यूं दिये थे अकेले में बैठ उन्हें कुछ और हूँ कभी कहते थे ये कि मैं कुछ और हूँ कुछ खास है तुम्में ये तुमने न जाना पर लगता है ये एक किस्से कहानी ये आदत तुम्हारी है बाते बनाना बेकार ही न जाए मेरा तेरे पास आना